अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह से अब बॉस हमारा आज नहा रहे हैं अभी ये, फिर इंशाल्लाह इनकी वीडियो आपको मिलेगी तकरीबन 40 से 50 दिन के बाद न्यू लुक के साथ। ये इंशाल्लाह अभी नहाएंगे, नहाने के बाद 40 से 45 दिन के बाद इनकी दोबारा वीडियो अपलोड होगी और एक न्यू लुक के साथ होगी। ये है माशाल्लाह। अब आपको मिलेगा 1.5 महीने बाद न्यू लुक के साथ।